मार। हेलो फ्रेंड्स, ये मारुति की ब्रीजा गाड़ी है। हाँ मार। और इसमें जो प्रॉब्लम है ये स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। तो अपना जो प्रॉब्लम है ये स्टार्टर में प्रॉब्लम है। तो अभी अपन इसका स्टार्टर खोल के चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो अभी अपन इसमें चेक करेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। क्या ये बेंडेक्स गया है या अपना सोलनट में फॉल्ट है, चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स ये सोलनट चेक करेंगे पहले अपन। और आप देख सकते हैं ये अर्थिंग को लगा के, तो ये देख सकते हैं आप इसमें डबल शॉट हो रहा है इसके अंदर। तो इसका मतलब जो है अपना जो है सोलनट ख़राब है ये, और बेंडेक्स वगैरह अपना अच्छा है। तो अपन तो फ्रेंड्स अपन इसका सोलनट स्विच चेंज कर दें, क्योंकि ये शॉर्ट हो गया सोलनट स्विच। और ये इसके साथ ही अपन ब्रश भी चेंज कर दें। इसके ब्रश अच्छे हैं मगर अपन इसको चेंज कर दें, क्योंकि ये बार बार नहीं खुलता स्टार्टर। अभी अपन ये गाड़ी को लगा के चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स अपना ये फाइनल फिटिंग हो गए, और अपन ने ये वायर भी लगा दिए दोनों। तो अभी अपन ऊपर की तरफ बैटरी वगैरह लगा के फिर सेल्फ मार के चेक करेंगे। तब अपना ये फाइनल फिटिंग हो गया। अभी बैटरी वगैरह लगा देंगे अपन इसको। तो फ्रेंड्स ये अपना स्टार्टिंग का जो प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो गया अपना प्रॉब्लम, और अपना ये गाड़ी स्टार्ट हो रही है एक सेल पे। आप देख सकते हैं अपना जो प्रॉब्लम था ये अपना सोलनट स्विच में प्रॉब्लम था। इसके अंदर शॉर्ट सर्किट होके स्टार्टिंग को प्रॉब्लम आ रहा था गाड़ी को। तो ये अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया।